अबे ओए, ये मटके फटके हटा यहाँ से। आईफोन और जेवर दूसरे मटके में भरने लगता है और मटका उठा लेता है। तभी मटके वाला कहता है, क्या चाहिए भैया? लड़का कहता, मुझे ये मटका चाहिए। बोल कितने पैसे दूं? तभी मटके वाला कहता है, इस मटके को किसने तोड़ा? तभी लड़का कहता है, मुझे क्या पता। तभी मटका वाला कहता है, आप ये वाला नहीं, दूसरा मटका ले लो, ये प्रधान जी का है, अगर उनको नहीं दिया तो मेरी दुकान बंद करवा देंगे। तभी लड़का कहता है, इस मटके के मैं तुझे 1 लाख दूं। तभी लड़का 1 लाख देकर मटका लेकर चला जाता है। फिर जो हुआ मटके वाले के साथ आप देखकर चौंक जाएंगे। बेटा वीडियो को ऊपर ना करना, मैं खाटू श्याम हूँ। जो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट में जय खाटू श्याम लिखेगा, उसका दुख और कष्ट दूर होगा और घर में पैसों की कमी नहीं होगा। तभी मटके वाले का दोस्त आ जाता है और दोनों खुश हो जाते हैं। कहते हैं, यार इसको पागल बनाया है, बहुत